रावलपिंडी खां में बादल फटने के बाद सैलाब से जाँ बहक अफराद की तादाद 328 हो गई। मुतासर इलाकों में हर तरफ मलबे और बहकर आने वाले बड़े बड़े पत्थरों के ढेर। स्वात में सैलाबी रैलियों से सरकारी स्कूल की इमारत भी मुतासर। प्रिंसिपल ने हासिल दिमागी से काम लेकर सैलाब के वक्त स्कूल में मौजूद 936 बच्चों को फौरी तौर पर महफूज मुकाम पर मुंतकिल किया। मजीद बारिशों की पेशगोई के पेश नजर दरियाए स्वात और बरसाती नालों के अतराफ की आबादी को महफूज मुकाम पर मुंतकिल की हिदायत।